मेरे वतनिके लोगो जरा आँख में बरलो पानी जो शहीद हुए है उनकी नना मुन्ना रही हूँ देश का सिपाई हूँ बोलो मेरे संग जैंद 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 देश मेरे देश तेरा कितना प्यारा नाम है देश मेरे देश तेरा कितना प्यारा नाम है हूंगे काम्याब एक दिन पोहो मन में है विश्वाब मेरे देश की धरती सोना उदले उदले हीरे मुद्धि मेरे देश की धरती बैलों की दले में जब खुः हुँगे रूजी बहन का राग सोना आओ बच्चों तुम्हें दिखाएं जाती है हिंदुस्तान की, इस मिट्टी से तिलक करो, ये धर्ती है बरिदान बंदे मातरम, बंदे मातरम, बंदे मातरम हम चलें ये साथ संथ एक दिन, हो हो मन में है बश्वास, पूरा है बश्वास सेलसों से भरे करियान मेरे, जहाँ जूम के बंगडा पाना सका आबार रहे वो बाओं मेरा, जहाँ लोट के वापस जाना सका ओ बतनावे मेरे बश्वादे हैं, हमें दर्वादे हैं, जो धिक्ठी रादी हैं, वो बूठे जाती हैं कि गर कब आओं लोगे, कि गर कब आओं लोगे ए बतन बतन मेरे आबाद रहे तू मैं जहा रहूं जहा मैं याद रहे तू तेरी मटी में मिल जाओं गुलबान के मैं खिल जाओं इतनी सी है दिल की आरजू तेरी मटीयों में बैठ जाओं तेरे के तो में लहनाँ आओ बच्चोर तुमें दिखायां चाकी हिंदूस्तान की इस मिटी से तिलक करो ये धर्थी है बड़ी दान की बंदे मातरम, बंदे मातरम, बंदे मातरम, बंदे मातरम ओ राज जड़ावी तेरी सांसों पे थोड़ा सा वटन का भी खक्ता ना देख मुझे मुढ मुढ के तेरा मेरा साथ यहीं तक था हम होंगे काम्याब, हम होंगे काम्याब, हम होंगे काम्याब, एक दिन, हो हो मन में है विश्वाश हो वतनावे मेरे वतनावे, तेरा मेरा प्यार निराला था, कुर्वान हुआ तेरी असमत पे, कितना नसी वो वाला था है मेरी जमी महभूब मेरी मेरी नस नस में तेरा इश्वबर पीकाना पड़ेगा भी रंग तेरा जिसन से निकल के खून कहे मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये वतन शांती का उन्नती का प्यार का जमन मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये वतन शांती का उन्नती का प्यार का जमन वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम सुझनम सुफलम मलेश जिशिते नम शश्य शामला मातरम वंदे मातरम ए वतन वतन मेरे अबाद रहे तूं मैं जहां रहूं जहां मैं याद रहे तूं ए वतन मेरे वतन हूं जनगनमन अधिनायक जयहे भारत भाग्यविधाता पंजाव सिंध गुजरात मराठा क्राविड उतकल बंगा दिंध्य ही माचल यमनाघंगा उच्छल जल धितरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आवशिष मांगे गाहे तव जयगाता जनगनमंगल अधिनायक जयहे भारत भाग्यविधाता जयाई यहां हर कदम कदम पे धर्ती बदले रंग, यहां की बोली में रंगोली सात रंग यहां हर कदम कदम पे धर्ती बदले रंग, यहां की बोली में रंगोली सात रंग धानी पगड़ी पहने मौसम है, नीली चादर ताने अंबर है नदिस नहरी हरा समंदर है ये सजीला, देस रंगीला रंगीला देस मेरा रंगीला थिर अचाँ ऑटरी अटिर्ड़ोस दूट नन्हेया टुम्ट पिस्टूस तूछ टोग उर स्वार्थ टूज टूट प्रेवलुश्टू इस शेपने क्टि अचेंग अज़ें फॉपट्स टूब इस प्रेवलुटोंड इस वाल इस्टूब जौसे थे सुझ फट ब्लेख मुठ एक। ड्रप्लज रोट इन चपन्ट इन अच्नाव प्रफ डिल्यग और में पून इन चलाइ रोटान्याज जायँ, हो दिन चलाइवा रोटान्य। प।टे लगे। फ्याजरी लो प्रिव्देरी टिलेंडे कीन का लिहार है? लएवाया gritित की तथन अव्यों मेसरी लुकरे खाना 5टी विए तरयूब वाज़ का पत्तों अर्थेन का फडिटस्वेंडेश अर्शव नामपटरा संजिया और परेघरा है, मैं बार्थेले कुंट attitudes spring ? For our youth, our Independence Day means just another holiday, barbecues, picnics, and fireworks, and the one day it's acceptable to wear a fully green, white, or saffron outfit on purpose. In the recent years, it has become a trend to change the WhatsApp display picture to Indian flag on Independence Day. But mere changing the display picture is not true patriotism. Most of the youngsters don't even stand up for the national anthem. The Independence Day today is only limited to parting and enjoying for most people of India. According to them, freedom means doing whatever makes them happy on this day and living their lives happily without any restrictions. But independence includes a broader meaning. It means the breaking and shattering of all the old myths and notions that have crippled India. It means to break free from all the taboes that have kept us divided and moving forward as a united nation. I remember beautiful quote of Ronald Reagan. Freedom is never more than one generation away from extinction. Nature is not true patriotism. Most of the youngsters don't even stand up for the national anthem. The Independence Day today is only limited to parting and enjoying for most people of India. According to them, freedom means doing whatever makes them happy on this day and living their lives happily without any restrictions. But independence includes a broader meaning. It means the breaking and shattering of all the old myths and notions that have crippled India. It means to break free from all the taboes that have kept us divided and moving forward as a united nation. And remember beautiful quote of Ronald Reagan. Freedom is never more than one generation away from extinction. We didn't pass it to our children in our bloodstreams. It must be fought for, protected and handed on for them to do the same. The feeling of patriotism should be always kept alive in the younger generation so that it could be handed over to the next generations. Now, the question is, who is responsible for keeping it alive? No one but the youth and only the youth. They need to respect the sacrifices of the great freedom fighters. They need to activate their minds and souls. And definitely they can, if they will. असादी और शहादत से जुड़ी किश पंक्रिया मेरे जहन में आ रही है。 चलो फिर से वो नजारा याद कर लें. चलो फिर से वो नजारा याद कर लें. शहीदों के दिलों में थी जो ज्भाला वो याद कर लें जिसमें बहकर पहुंची थी अजादी किनारे पर, पलिदानियों के खून की वो धारा याद कर लें। Last but not the least, we should all imbibe the real meaning of independence and the people from the younger generation shall pay a true salute to our national flag. दे सलामी उस तिरंगे को जिससे तेरी शान है. सिर् हमेशा ऊचा रखना इसका जब तक तक तुझमे जान है. जय हिन जय भारत झाल